बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का व्लॉग शुरू करते हैं बाबरकत नाम से। उम्मीद करती हूँ आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे और मौसम को एंजॉय कर रहे होंगे। आज का मौसम तो देखें कितना ज़बरदस्त हो रहा है। गरज चमक के साथ बारिश भी हो रही है माशाल्लाह से। अल्लाह ये बारिश हम सब के लिए रहमत बन कर आए। और आप देख सकते हो कितना खूबसूरत लग रहा है बाहर का समुद्र। ये देखें आप माशाल्लाह से कितना साफ़ सुथरा हो गया, हर गाड़ी भी धुल गई। कितना ज़बरदस्त लग रहा है। ये देखें बिजली, देखें ज़बरदस्त। ये देखें बिजली कैसे चमक रही है। कोशिश करूँगी मैं रोज़ व्लॉग डालूँ। हाउस वाइफ की वजह से थोड़ा मुश्किल होती है मुझे, लेकिन आप सबकी सपोर्ट चाहिए मुझे। आप सबका प्यार मोहब्बत मिलेगा तो मैं बहुत अच्छे से व्लॉग कर पाऊँगी। और सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, ठीक है। ज़बरदस्त लग रहा है, आप देख सकते हैं। ये देखें चलो जी, आज के लिए इतना व्लॉग काफ़ी है। फिर नेक्स्ट व्लॉग में मिलते हैं, ठीक है। मेरी तरफ से आप सबको अल्लाह हाफिज़। और मेरी नेक दुआओं के साथ जहाँ भी रहें खुश रहें, आबाद रहें। अल्लाह हाफिज़।